दोस्तों, अगर आपके फ़ोन का स्पीकर का आवाज़ बहुत कम हो चुका है, जब आपने नया फ़ोन खरीदा था तो इसका आवाज़ सही से आ रहा था, लेकिन धीरे-धीरे आवाज़ कम हो चुका है, तो ऐसे में कई लोग करते क्या है ना, डायरेक्टली अपने फ़ोन को लेकर चले जाते हैं सर्विस सेंटर, मोबाइल केयर में और वे करते क्या है ना कि वो अपने फ़ोन के स्पीकर को चेंज करवा देते हैं या कई लोग एक्स्ट्रा खर्च करके एक ब्लूटूथ ले लेते हैं और अपने फ़ोन में कनेक्ट करके उसे यूज़ करते हैं। लेकिन कोई एक्स्ट्रा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारे फ़ोन के अंदर कुछ ऐसे हिडन सेटिंग होते हैं जो कि आपको उसे खुद से इनेबल करना होता है। अगर आप अपने फ़ोन में इनेबल कर लेते हैं तो आपके फ़ोन का स्पीकर है ना, वो 500 गुना तेज़ आवाज़ देगा। आप अपने फ़ोन में कोई भी मूवी देखिए, कोई भी गाना सुनिए, आपका फ़ोन का स्पीकर बिल्कुल डीजे जैसा बजेगा। तो उसके लिए आपको अपने फ़ोन के अंदर खुद से कुछ नया सेटिंग्स करना होगा। वह सेटिंग्स कौन सा है, उसे कैसे अपने फ़ोन के अंदर अप्लाई करना है, इस वीडियो में बताने वाला हूं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूं दोस्तों कि अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए दोस्तों, हम बताते हैं कि आप किस तरीके से आप अपने फ़ोन की आवाज़ को काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज कर सकते हैं। बिल्कुल एकदम तेज़ हो जाएगा दोस्तों, बिल्कुल डीजे जैसा बजेगा। तो उसके लिए दोस्तों आपको कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का इस्तेमाल नहीं करना है। बिल्कुल आप अपने फ़ोन के सेटिंग की मदद से आप अपने फ़ोन की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। उसके लिए दोस्तों आपको करना क्या होगा, आपको अपने फ़ोन के सेटिंग को ओपन कर लेना है। जैसे आप फ़ोन के सेटिंग को ओपन करेंगे, यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग देखने को मिलेगा जिसका नाम होता है एडिशनल सेटिंग। इसके पे आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग देखने को मिलेगा जिसका नाम होता है एक्सेसिबिलिटी। इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे, थोड़ा सा यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग देखने को मिलेगा जिसका नाम होता है मोनो ऑडियो। देखिए दोस्तों, ये सेटिंग हमारे फ़ोन के अंदर ऑन है। आप लोग के फ़ोन के अंदर ये सेटिंग बंद होता है जिससे आपका फ़ोन का आवाज़ काफ़ी ज़्यादा कम हो जाता है। तो आपको ये मोनो ऑडियो वाला सेटिंग को यहाँ पे आवाज़ को जो ऑन कर देना है। जब यहाँ से ऑन कर देंगे उसके बाद यहाँ से बैक जाना है, बैक जाना है। उसके बाद दोस्तों आपको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग देखने को मिलेगा जिसका नाम होता है साउंड एंड वाइब्रेशन। इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग है मीडिया वॉल्यूम का। इसको आपको पकड़ के आप जितना चाहेंगे उतना बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं अपने मर्जी के हिसाब से। ठीक है, उसके नीचे ये 2 नंबर का सेटिंग था। अब इसके नीचे आएंगे 3 नंबर का सेटिंग है दोस्तों। देखिए यहाँ पे मीडिया वॉल्यूम और रिंगटोन वॉल्यूम, तो आपको यहाँ पे मीडिया वॉल्यूम पे कर लेना है। ठीक है, उसके बाद दोस्तों यहाँ से बैक जाना है, बैक जाना है, बैक जाना। अगर आपके फ़ोन पुराना है दोस्तों और काफ़ी ज़्यादा आवाज़ कम हो गया है तो आपके घर में सुई होगा या अल्पिन होगा, आपको ले लेना है। हो सकता है आपके फ़ोन के स्पीकर में डस्ट या कचरा घुस गया है तो आपको इस तरीके से साफ़ कर लेना है दोस्तों। देखिए इस तरीके से अगर आप साफ़ कर लेते हैं तो आपका फ़ोन का आवाज़ है ना, वो 100 गुना तेज़ हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आपका फ़ोन का आवाज़ 100 गुना तेज़ हो जाएगा। तो आपको इस तरीके से स्पीकर को साफ़ कर लेंगे दोस्तों, तो आपका फ़ोन का आवाज़ जो है ना काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा। तो दोस्तों अभी जाएँ और अपने फ़ोन के सेटिंग में जाएँ और अपने फ़ोन के अंदर ये चारों सेटिंग को अप्लाई करें। दोस्तों अगर आप अपने फ़ोन के अंदर ये चारों सेटिंग को इनेबल कर लेते हो तो आपका फ़ोन का आवाज़ है ना, वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा। तो आई होप दोस्तों, हम वीडियो में इसी सेटिंग के बारे में बता रहे थे। हमारी वीडियो से कुछ सीखने को मिली हो, वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तब तक के लिए बाय बाय, टाटा। मिलते हैं एक नई टॉपिक के साथ नई वीडियो में।